हेलो गाइस, आज हमारे पास आई है वैगनआर। इसमें कस्टमर की कंसर्न है कि एसी का कूलिंग नहीं आ रहा है। तो हमने इसका एसी का गैस चेक किया, तो इसमें पूरा गैस लीक हो गया था। तो हमने लीक टेस्ट किया। लीक टेस्ट करने के बाद इसका कंडेंसर है, यहाँ से लीकेज है, ये लाइन से। ये तो रिपेयर नहीं हो सकता, तो हमने नया कंडेंसर मंगवाया है। ये इसका नया कंडेंसर है। ये फिटिंग करके लीक टेस्ट करेंगे और बाद में गैस डालेंगे एसी का, और साथ में डिलीवर कर देंगे।